एक पक्षी जो कि जानबूझकर ड्रैगन की तरह जंगल पर आग लगाता है और इन्हीं की वजह से पूरा जंगल पर आग लगता है। लेकिन ये ऐसा क्यों करता है, ये जानने से पहले वीडियो को लाइक कर दो वरना भूल जाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसका नाम है ऑस्ट्रेलियन फायर हॉक रैप्टर। जब आसपास कोई लकड़ी में आग लगता है तब ये पक्षी अपनी चोंच और पंजे में लकड़ी का एक टुकड़ा उठा लेता है और जंगल में फेंक देते हैं। ये ऐसा इसलिए करता है ताकि जंगल में जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं वो आग में जलने की डर से बाहर भागने लगते हैं। तब ये शातिर पक्षी उन्हें पकड़कर पुंगी बजा देता है, यानी कि खा लेता है। चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और भी इंटरेस्टिंग चीजें जानने के लिए।